ए भाई मैं तो ना तेरे ने दो दो कदी छक ली आज पा भी दुखन लग गए मेरे तो कोना दूते अरे मम्मी आप क्या टेंशन ले रहे हो, ये मैं बड़ा हो गया हूँ, मेरे तो बताओ क्या लेना है। बेटा एक वॉशिंग मशीन ला दे मेरे ते वॉशिंग मशीन ना कोई ना 5 मिनट में ही लाया मैं। आ गया बेटा। हाँ मम्मी। लिया वॉशिंग मशीन? हाँ लिया। किस सदी की तो है ना? चलो दिखाऊंगा, आ जाओ। चल देखो मम्मी यार री Oh